ऐसा आप देख सकते हैं कि इसकी कितनी रोशनी है। अभी फिलहाल मैं एक थोड़ा सा अंधेरे उसमें खड़ा हुआ हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं कि मेरे पास से जो है वो गाड़ियाँ गुजर रही हैं और यहाँ पर फिलहाल काफ़ी अंधेरा है। और अभी एक पीछे कार भी आ रही है, तो हम उससे भी, कार तो नहीं, एक स्कूटी है वाइट कलर की, उसकी लाइट है। तो आप देख सकते हैं उस एलईडी की भी लाइट कितनी काफ़ी कम थी। और अभी हम वेट कर लेते हैं, अभी पीछे एक और कार आ रही है, तो हम जो है क्या कहते हैं देखेंगे उसकी कितनी रोशनी है। आपने देखा कि ये थी उसकी रोशनी, और अब अगर मैं अपनी लाइट जलाता हूँ तो बूम। हेलो गाइस, तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एलईडी बल्ब्स। जी हाँ, एलईडी बल्ब, जैसे कि आपने शुरू में देख ही लिया कि कितने पावरफुल हैं। तो ये जो बल्ब्स हैं ये मैंने अली एक्सप्रेस से मंगाए हैं। आइए इनकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके की इसमें पैकिंग मिलती है, एक काफ़ी अच्छा सा बॉक्स मिलता है। इसको खोलने पर इसके अंदर हमें मिलते हैं काफ़ी अच्छी सी पैडिंग, जिसके बीच में रखे हुए हैं 2 बल्ब्स। अब इन बल्ब्स की बात कर लेते हैं, ये कौन सी कार में फ़िट होंगे या कौन सी बाइक में फ़िट होंगे। ये मोस्टली इंडियन कार और बाइक्स में फ़िट हो जाएंगे। अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूज़न है या आप जानना चाहते हैं कि आपकी कार या बाइक में कौन सा बल्ब लगेगा, तो आप कमेंट डाउन कर देना, मैं आपको बता दूंगा कि कौन से टाइप का बल्ब इसमें लगेगा। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको कुछ क्लोजअप दिखा देता हूँ कि किस तरीके के ये बल्ब्स हैं। देख सकते हैं कि क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इनकी। प्लस इसके पीछे एक फ़ैन लगा हुआ है जो कि कूलिंग के काम आता है, क्योंकि रोशनी तेज़ है तो थोड़ी सी हीट प्रोड्यूस होती है, उसको ये फ़ैन निकाल देता है। तो आइए अब देख लेते हैं कि इसको इंस्टॉल कैसे करना है। इन बल्ब्स की सबसे अच्छी बात ये है कि ये प्लग एंड प्ले है। आपका पुराना बल्ब निकलेगा और नया बल्ब लग जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा पुराना बल्ब लगा हुआ है, इसे निकाल के मैं लगा दूँगा और ये वर्क करने लगेगा। सबसे पहले हम एक लाइट से कंपेयर कर लेते हैं इसे। अभी मैंने एक ही बल्ब चेंज किया है और हम कंपेयर कर लेते हैं कि पुराने और नए में कितना फ़र्क है। लगाने के बाद कुछ ऐसी रोशनी आती है। एक बल्ब मेरा पुराना है राइट साइड का, और एक लेफ़्ट साइड का जो बल्ब है वो नया है। तो दोनों का डिफरेंस मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अब मैंने लेफ़्ट वाली जो लाइट है उसको कवर कर लिया है। आप देख सकते हैं कि मेरे राइट वाली लाइट कुछ इस तरीके की रोशनी देती है। अब मैं राइट को कवर कर लेता हूँ और जो मेरा लेफ़्ट वाला बल्ब है वो कुछ इस तरीके की रोशनी देता है। तो मैं दूसरा भी बल्ब फिक्स कर लेता हूँ और हम चेक करेंगे कि ये किस तरीके से दिखता है और किस तरीके की रोशनी देता है। तो गाइस, आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छी रोशनी है। अभी मैं एक अंधेरी जगह पर खड़ा हूँ और यहाँ पर काफ़ी अंधेरा है, ताकि हम इसे कंपेयर कर सकें। आपको मैं पीछे से लाइट दिखाता हूँ। देखिए इस तरीके की लाइट है बाकी गाड़ियों की। और अब मैं आपको अपनी जलाकर दिखाता हूँ। देखिए एक बाइक गई है, उसकी लाइट आपने देखी। दोबारा से अपनी चलाकर दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं ये है मेरी लो बीम, ठीक है। लो बीम आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी आंखों में नहीं लगेगी। और अब ये है मेरी हाई बीम, देख सकते हैं ये है मेरी हाई बीम। और दोबारा से मैं आपको अपनी लो बीम दिखा देता हूँ। आपने देखा कि काफी रोशनी है इस लाइट में। मैं आपको दोबारा से ऑफ करके दिखा देता हूँ। तो ये हो गई ऑफ, देन ये हो गई चालू। तो गाइज, आपने देखा कि किस तरीके की इसकी रोशनी थी और किस तरीके से इसका फिटमेंट था। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप कमेंट ज़रूर कर देना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो भी कमेंट कर देना। और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस, आपको पता है कि मैं आपके लिए वीडियोस बना रहा हूँ। जैसे भी कमेंट आते हैं तो मैं वीडियोस बनाता रहता हूँ। गाइस, इन सब में बहुत मेहनत लगती है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। इससे मुझे सपोर्ट मिलेगा और हम काफ़ी जल्दी ग्रो करेंगे। अभी हम 14 के क्रॉस कर चुके हैं। आई होप कि 15 के हमारे बहुत जल्दी होंगे और हम धीरे धीरे काफ़ी जल्दी ग्रो करेंगे। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सो दिस इज़ विनय फ्रॉम इन्फो इंस्टा साइनिंग आउट। टेक केयर, बाय बाय।